नंबर 4 है डे टाइम फटीग। स्नोरिंग की वजह से नींद की क्वालिटी खराब हो जाती है, जिससे दिन भर की कार्यशीलता पर असर पड़ता है। व्यक्ति महसूस करता है कि वो पूरी तरह से थका हुआ है और दिन भर की कार्यशीलता में कमी आती है। नंबर 5 है मेंटल हेल्थ इश्यूज। नींद की कमी और समस्याओं का समाधान ना होने के कारण मानसिक तनाव और डिप्रेशन जैसी समस्याएं भी हो सकती हैं। स्नोरिंग के कारण नींद की कमी होने से दिमाग की कार्यशीलता पर भी असर पड़ सकता है। इन सब कॉम्प्लिकेशंस से बचने के लिए स्नोरिंग को गंभीरता से लेना चाहिए और समय पर इलाज शुरू करना चाहिए।